Vikash love Payal. Please pick up the phone. हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट और आपका दोस्त इंटर्न प्रिंसिपल। दोस्तों मैं आपके लिए कोई न्यू इंटर्न वीडियो लेके आ चुका था। दोस्तों मैं वो कमेंट आया विकास लव पायल का, तो मैं विकास लव पायल का इंटर्न लेके आ चुका होगा। फर्स्ट टाइम है तो एंड तक बने ना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का इंटर्न चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का, अपनी जीएफ का, किसी का भी चाहिए आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का इंटर्न जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आपको इंटर्न सेट करने में कोई दिक्कत है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा इंटर्न कैसे सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या है, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन शो हो जाएगी। और दोस्तों अगर आपको इधर कोई दिक्कत है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दे रखा, वहाँ जाके अपने नाम का इंटर्न इजीली डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। और अगर अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ आपको तो कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ हमारी बात हो सकेगी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले। मिलता है नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, ख्याल रखो अपना, अपनी फैमिली का। मिलता है नई वीडियो। Vikash love Payal. Please pick up the phone. Vikash love Payal. Please pick up the phone. Vikash love Payal. Please pick up the phone. Vikash love Payal.